हेलो, एम आई ऑडिबल? ओके, यस सर, क्लियर? सर माय वॉइस इज क्लियर? यस सर ओके, यस सर नाउ फर्स्ट वी विल डिस्कस फॉर 5 मिनट्स एंड आफ्टर दैट वी विल स्टार्ट द सेशन. ऑन 14 जुलाई, 15 जुलाई एंड 16 जुलाई Professor Jain sir conducted expert session for basic electrical engineering on unit number 5, that is DC circuit. Okay, sir has covered all the part of unit number 5, means sir covered what is KVL, KCL, superposition theorem, Thevenin's theorem, and star to delta and delta to star conversion. All these topics are covered by the Jain sir. From today, I will start unit number 6. तो मैं लास्ट का यूनिट जो है यूनिट नंबर 6 वो स्टार्ट करने जा रहा हूं. ओके, इज इट राइट? यस सर. ओके, तो हम यूनिट नंबर 6 जो है वो स्टार्ट करेंगे. यूनिट नंबर 6 है वर्क पावर एनर्जी एंड बैटरीज. तो यूनिट नंबर 6 में हम वर्क पावर एनर्जी और बैटरी के बारे में डिटेल में देखने वाले हैं. So this last unit is divided into two parts. In first part we will see what is work, power and energy, and in second part we will see about the batteries. So first we will discuss about work, power, energy. So in this work, power, energy, the contents are what is resistance, temperature coefficient, then effect of temperature on conductor, semiconductor, insulator, alloy in this way. Then we will see the effect of temperature on resistance of conductor, then insulation resistance, then derivation for the insulation resistance and composite conductor, the effect of temperature on the composite conductor. So these are the points we will see in this work power energy, and after that we will see what is work power energy in mechanical system and work power energy in electrical system. And for this we will write the derivation of RTC, then insulation resistance and work power energy, and from that derivation we will get the formulae, and by using that formulae we will solve the problems. In this way we will cover the part one of last unit. And in part two, there are the name of the part two is batteries. In this, we will study the different types of batteries. So, alag-alag type ki battery hoti hai, lithium batteries, lithium ion batteries, so lithium magnesium batteries. So, different types ki batteries hai. So, unka construction, working principle, advantages, disadvantages, applications. So, ye part hum last unit ke second part mein study karte hain. तो अभी मैं फर्स्ट पार्ट स्टार्ट करता हूँ, वर्क पावर एंड एनर्जी. आई होप यूनिट नंबर 5 आपको अच्छे तरीके से समझ में आया होगा जो जैन सर ने लिया है. एम आई राइट? यूनिट नंबर 5 जो जैन सर ने कवर किया है, मुझे ऐसे लगता है कि आपको अच्छे तरीके से समझ में आया होगा. यस और नो? यस. ओके, तो हम ये लास्ट यूनिट लेते हैं. अभी ये यूनिट मेरे हिसाब से 5 to 6 लेक्चर में एंड हो जाएगा. सो आई वांट योर कोऑपरेशन, आई वांट योर अटेंडेंस फॉर दिस 5 to 6 लेक्चर्स, देन आवर सिलेबस विल बी कंप्लीटेड. इफ योर अटेंडेंस इज 100%, देन आई गिव यू द एश्योरिटी यू विल गेट द 100% नॉलेज फ्रॉम दिस unit, and this unit is very important for passing point of view. So I will start the work power energy. स्क्रीन विजिबल है? यस सर. यस सर. ओके,
और कुछ स्टूडेंट्स ने जो हमने एक्सपर्ट सेशन रखा था जैन सर का, उसकी अटेंडेंस फिल नहीं की, तो उसके लिए मैंने वो लिंक आपको वापस भेजी थी। जो रिमेनिंग स्टूडेंट्स हैं वो उसमें अटेंडेंस फिल कर दो, ओके, फॉर 14 जुलाई, 15 जुलाई एंड 16 जुलाई। इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर ऑन, इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर ऑन रेजिस्टेंस ऑफ प्योर मेटल्स। चलो अभी मटेरियल कौन से टाइप के होते हैं? कंडक्टर होता है, सेमी कंडक्टर होता है, इंसुलेटर होता है, देन अलॉय होता है। तो दीज आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ मटेरियल्स। ओके, तो इसमें से कौन सा मटेरियल हम यूज करते हैं इलेक्ट्रिसिटी के लिए? कंडक्टर यूज करते हैं, सेमी कंडक्टर यूज करते हैं, इंसुलेटर यूज करते हैं, अलॉय यूज करते हैं। कौन से इसमें से ज्यादा करंट पास होता है? प्लीज कीप टू वे कम्युनिकेशन। कंडक्टर्स में से कंडक्टर में से। ओके, डू यू नो द प्रॉपर्टी ऑफ कंडक्टर, सेमी कंडक्टर, इंसुलेटर? सेमी कंडक्टर एंड इंसुलेटर हैज नेगेटिव टेम्परेचर कोएफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस एंड कंडक्टर हैज पॉजिटिव टेम्परेचर कोएफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस। तो इसका मतलब क्या है? कंडक्टर हैज पॉजिटिव टेम्परेचर कोएफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस, सेमीकंडक्टर एंड इंसुलेटर हैज नेगेटिव टेम्परेचर कोएफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस सेंटेंस? एनीवन कंडक्टर इज प्लीज अ गुड टेल मी, कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। इन कंडक्टर वी आर सेइंग दैट इट हैज पॉजिटिव टेम्परेचर कोएफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस, मीनिंग व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस सेंटेंस? इट हैज पॉजिटिव टेम्परेचर कोएफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस मींस इफ यू आर इंक्रीजिंग द टेम्परेचर देन इट्स रेजिस्टेंस विल इंक्रीज इन केस ऑफ कंडक्टर बिकॉज इट हैज पॉजिटिव टेम्परेचर कोएफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस। बट इन केस ऑफ सेमीकंडक्टर एंड इंसुलेटर इट हैज नेगेटिव टेम्परेचर कोएफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस, मींस इफ यू विल इंक्रीज द टेम्परेचर देन इट्स रेजिस्टेंस विल डिक्रीज। सपोज वी हैव टू ड्रॉ द ग्राफ फॉर द कंडक्टर, सेमीकंडक्टर, इंसुलेटर, अलॉय, देन हाउ वी कैन शो दिस? फॉर दैट वी हैव टू शो व्हेन टेम्परेचर इंक्रीजेस एट दैट टाइम द इन केस ऑफ कंडक्टर रेजिस्टेंस इंक्रीज एंड इन केस ऑफ सेमीकंडक्टर इंसुलेटर रेजिस्टेंस डिक्रीज। नाउ आई विल ड्रॉ द ग्राफ फॉर द कंडक्टर, अलॉय, इंसुलेटर। दिस इज टेम्परेचर इन डिग्री सेंटीग्रेड आई हैव टेकन ऑन द एक्स एक्सिस, रेजिस्टेंस ऑन वाई एक्सिस एंड दिस इज जीरो। स्क्रीन विजिबल आई है व्यवस्थित? यस सर। यस सर। ओके, तो मैंने अभी एक्स एक्सिस पे टेम्परेचर लिया है, वाई एक्सिस पे रेजिस्टेंस लिया है। टेम्परेचर एक्स एक्सिस पे इसलिए लिया है बिकॉज रेजिस्टेंस डिपेंड्स ऑन द टेम्परेचर। ओके, यू विल चेंज द टेम्परेचर अकॉर्डिंग टू रेजिस्टेंस विल चेंज, हेंस एज पर द कंडक्टर प्रॉपर्टी आई विल से व्हेन वी आर इंक्रीजिंग द टेम्परेचर, व्हेन वी आर इंक्रीजिंग द टेम्परेचर एट दैट टाइम दिस रेजिस्टेंस विल इंक्रीज। दिस इज कॉल्ड, यू कैन सी दैट मेटल और कंडक्टर, वो मेटल बोल सकते हो या कंडक्टर। अभी अलॉय होता है, दूसरा मटेरियल होता है अलॉय। तो अलॉय और मेटल में क्या डिफरेंस होता है? अलॉय इज द कॉम्बिनेशन और मिक्सचर ऑफ टू डिफरेंट टाइप ऑफ मेटल्स, इट इज कॉल्ड एज द अलॉय। मीन्स
case of our if you are using the temperature, its resistance increases, but less than metal. Then this is for the RF. After that, insulator. As per the property, insulator has negative temperature coefficient of resistance. Means, if you are increasing the temperature, then its resistance will. What will happen? Decrease in resistance and temperature. Decrease. So, a reference axis and gas is the diagonal. Downward. Am I right? बराबर है यहाँ पे इंसुलेटर इसलिए तो ग्राफ मैंने बराबर निकाला है कंडक्टर सेमीकंडक्टर कंडक्टर मेटल और अलॉय के लिए एंड इंसुलेटर तो जो प्रॉपर्टीज है उसके हिसाब से मैंने यहाँ पे ग्राफ निकाला है अभी सपोज मुझे सेमीकंडक्टर के लिए दिखाना है सेमीकंडक्टर हैज अगेन नेगेटिव टेम्परेचर कोएफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस सो फॉर दैट वी कैन शो सेमीकंडक्टर इन केस ऑफ सेमीकंडक्टर इफ टेम्परेचर इंक्रीजेस इट्स रेजिस्टेंस डिक्रीजेस तो अभी आप ये ग्राफ ड्रॉ भी कर सकते हो तुम्हारे नोटबुक में जो थ्योरेटिकल कंसेप्ट है ठीक है वो अंडरस्टैंड कर लेना है लेकिन जो भी मैं ग्राफ डायग्राम ड्रॉ करता हूँ तो मेरा एक्सपेक्टेशन ऐसा है कि आपने भी वो ड्रॉ करना चाहिए तो ड्रॉ किया है ये तुमने दिस इज फॉर ड्रॉ केलंय का यस सर यस सर यस सर तो जो भी आपको डायग्राम ग्राफ इंपॉर्टेंट है वो आपने ड्रॉ करना चाहिए नोटबुक पेन लेके बैठना चाहिए और मैं जो भी पढ़ा रहा हूँ उसे कॉन्सेंट्रेशन से ध्यान देकर पढ़ना चाहिए क्योंकि इस पे के आगे हमको प्रॉब्लम लेने अगर थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट क्लियर होगा देन इट विल बी इजी टू अंडरस्टैंड द प्रॉब्लम नाउ वी विल सी रेजिस्टेंस टेम्परेचर कोएफिशिएंट रेजिस्टेंस टेम्परेचर कोएफिशिएंट तो आपने जैसे बताया कि कंडक्टर ऐसा मटेरियल है जो हम इलेक्ट्रिसिटी के लिए यूज करते हैं बिकॉज मैक्सिमम करंट फ्लोस थ्रू द कंडक्टर तो हम अभी रेजिस्टेंस टेम्परेचर कोएफिशिएंट अभी रेजिस्टेंस टेम्परेचर कोएफिशिएंट क्या होता है वो मैं पहले आपको बताता एंड आफ्टर दैट आई विल एक्सप्लेन ऑल दीज थिंग्स रिलेटेड टू द रेजिस्टेंस टेम्परेचर कोएफिशिएंट रेजिस्टेंस टेम्परेचर कोएफिशिएंट का मतलब है अभी हम किसके लिए रेजिस्टेंस टेम्परेचर कोएफिशिएंट पढ़ने वाले हैं कंडक्टर के लिए किसके लिए पढ़ने वाले हैं रेजिस्टेंस टेम्परेचर कोएफिशिएंट हम किसके लिए पढ़ने वाले हैं प्लीज आंसर किसके लिए पढ़ने वाले कंडक्टर के लिए बराबर है यस सर व्हाई वी आर स्टडीिंग रेजिस्टेंस टेम्परेचर कोएफिशिएंट फॉर कंडक्टर बिकॉज कंडक्टर कैरीज मैक्सिमम करंट एज कंपेयर टू अलॉय सेमीकंडक्टर इंसुलेटर हेंस वी विल स्टडी आरटीसी इन केस ऑफ कंडक्टर ओके
हेलो, डिस्कनेक्ट हो गया था क्या? यस सर ओके, आई विल एक्सप्लेन अगेन। आरटीसी, तो आरटीसी जो होता है वो हम कंडक्टर के बारे में स्टडी करते हैं। आरटीसी का मतलब, इफ यू आर चेंजिंग द टेम्परेचर देन रेजिस्टेंस चेंजेस, फॉर दैट वी आर फाइंडिंग द कोएफिशिएंट, दैट इज कॉल्ड एज द रेजिस्टेंस टेम्परेचर कोएफिशिएंट। तो हम कंडक्टर कंसिडर करेंगे। कंडक्टर क्यों कंसिडर करेंगे ये मैंने आपको बताया है, तो हम कंडक्टर कंसिडर करेंगे। तो अगर हमने कंडक्टर कंसिडर किया है, तो मैं कंसिडर करूंगा लेट आर जीरो, रेजिस्टेंस एट 0 डिग्री सेंटीग्रेड। तो 0 डिग्री सेंटीग्रेड को रेजिस्टेंस है आर जीरो, आर वन रेजिस्टेंस एट T1 डिग्री सेंटीग्रेड एंड आर टू रेजिस्टेंस एट T2 डिग्री सेंटीग्रेड। दिस इज द रेजिस्टेंस एट डिफरेंट टेम्परेचर्स। देखो, जब 0 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर था उस टाइम रेजिस्टेंस आर जीरो, जब T1 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर है उस टाइम रेजिस्टेंस आर वन है, जब T2 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर है उस टाइम रेजिस्टेंस आर टू। इसका मतलब क्या है? जीरो से हमने रेजिस्टेंस को इंक्रीज किया, टेम्परेचर को इंक्रीज किया। जीरो से कहाँ इंक्रीज किया? T1 को। तो रेजिस्टेंस चेंज हुआ, इंक्रीज हुआ फ्रॉम आर जीरो टू आर वन। उसके बाद T1 से हमने टेम्परेचर को इंक्रीज किया T1 to T2। इसका मतलब रेजिस्टेंस इंक्रीज हुआ R1 से R2। आर यू गेटिंग? समझ में आ रहा है? हेलो, समझ में आ रहा है क्या? यस सर सर, एक बार वापस बताओ ना सर। रेजिस्टेंस टेम्परेचर कोएफिशिएंट हम निकाल रहे हैं। रेजिस्टेंस टेम्परेचर कोएफिशिएंट का मतलब है, अगर हम टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं तो रेजिस्टेंस इंक्रीज होता है। इन केस ऑफ कंडक्टर, तो कितना टेम्परेचर करने के बाद कितना रेजिस्टेंस इंक्रीज होता है उसका कोएफिशिएंट निकालना, उसको बोलते हैं रेजिस्टेंस टेम्परेचर कोएफिशिएंट। तो इसके लिए हमने कंडक्टर लिया। कंडक्टर इसलिए लिया क्योंकि कंडक्टर में से मैक्सिमम करंट फ्लो होता है एज कम्पेयर टू आउटर मटेरियल्स। तो कंडक्टर कंसिडर करने के बाद 0 डिग्री सेंटीग्रेड को उसका रेजिस्टेंस हमने कंसिडर किया आर जीरो। अगर जीरो से मैं T1 डिग्री सेंटीग्रेड तक टेम्परेचर इंक्रीज करता हूँ तो उसका रेजिस्टेंस है आर वन। T1 डिग्री सेंटीग्रेड से T2 डिग्री सेंटीग्रेड तक अगर मैं टेम्परेचर इंक्रीज करता हूँ तो रेजिस्टेंस है आर टू। जैसे जैसे तुम टेम्परेचर इंक्रीज करोगे इसका रेजिस्टेंस इंक्रीज होगा, बिकॉज दिस इज अ कंडक्टर। कंडक्टर हैज पॉजिटिव टेम्परेचर कोएफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस। ओके, तो उसकी डिफिनेशन है, द आरटीसी एट टी डिग्री सेंटीग्रेड इज डिफाइंड एज द रेशियो ऑफ चेंज इन रेजिस्टेंस ऑफ द मटेरियल पर डिग्री सेल्सियस टू रेजिस्टेंस एट 0 डिग्री सेंटीग्रेड। तो उस इक्वेशन से मैंने यहाँ पे आरटीसी का इक्वेशन भी लिखा है, चेंज इन रेजिस्टेंस पर डिग्री सेंटीग्रेड विद रिस्पेक्ट टू रेजिस्टेंस एट टी डिग्री सेंटीग्रेड। यू हैव टू राइट दिस पॉइंट्स, देन यू कैन राइट, देन आई विल एक्सप्लेन द नेक्स्ट पार्ट। आपको लिखना है, लिखना है क्या? यस सर तो लिख लो यस जल्दी सर से, तो इसके आगे का पार्ट में लेता फिर। हो गए? हैव यू कंप्लीटेड? नो सर यस सर मुझे बोलो कंप्लीट हुआ तो।
हो गया सर। ओके। चलो अभी मैंने ग्राफ निकाला है। इस ग्राफ का मतलब है व्हेन टेम्परेचर इंक्रीजेस देन रेजिस्टेंस इंक्रीजेस फॉर द कंडक्टर। आरटीसी देख रहे हैं हम। अभी हमने ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन से उसको शो किया है एंड आफ्टर दैट वी विल राइट द इक्वेशन फॉर द सेम। तो अभी देखो T1 के लिए रेजिस्टेंस कितना है R1, T2 के लिए रेजिस्टेंस कितना है R2, बराबर है ना। T1 के लिए रेजिस्टेंस R1 है, T2 के लिए रेजिस्टेंस R2 है। तो सपोज आई एम इंक्रीजिंग द टेम्परेचर फ्रॉम T1 टू T2, टेम्परेचर मैंने यहाँ पे चेंज किया T1 टू T2, तो इसको मैं लिख सकता हूँ T2 माइनस T1। T1 से लेकर T2 तक मैंने टेम्परेचर चेंज किया, देन कैन आई राइट T2 माइनस T1। रेजिस्टेंस चेंज हुआ R1 से R2, तो इसको मैंने पूरा R2 माइनस R1। देन चेंज इन रेजिस्टेंस कितना हुआ, चेंज इन रेजिस्टेंस चेंज इन रेजिस्टेंस पर डिग्री सेंटीग्रेड इज इक्वल टू, अगर हमने T1 से T2 टेम्परेचर चेंज किया तो रेजिस्टेंस में कितना चेंज हुआ, R2 माइनस R1 अपॉन T2 माइनस T1, बराबर है। हेलो एनीवन प्लीज, बराबर है क्या? यस। ओके। हमने T1 से लेकर T2 का टेम्परेचर चेंज किया, रेजिस्टेंस चेंज हुआ R1 टू R2, तो चेंज इन रेजिस्टेंस पर डिग्री सेंटीग्रेड इज इक्वल टू R2 माइनस R1 अपॉन T2 माइनस T1। सपोज मुझे कैलकुलेट करना है आरटीसी एट 0 डिग्री सेंटीग्रेड। सपोज वी हैव टू कैलकुलेट आरटीसी एट 0 डिग्री सेंटीग्रेड, तो इसको बोलते हैं अल्फा शून्य। आरटीसी को डिनोट करते हैं हम अल्फा से। तो मुझे आरटीसी एट 0 डिग्री सेंटीग्रेड निकालना है, तो मैं क्या करूंगा, चेंज इन रेजिस्टेंस पर डिग्री सेंटीग्रेड अपॉन रेजिस्टेंस एट 0 डिग्री। मुझे निकालना है आरटीसी एट 0 डिग्री सेंटीग्रेड। तो आरटीसी को डिनोट करते हैं अल्फा से। 0 डिग्री के लिए मैंने उसको लिखा α0, उसके इक्वेशन में उसको लिखा चेंज इन रेजिस्टेंस पर डिग्री सेंटीग्रेड अपॉन रेजिस्टेंस एट 0 डिग्री सेंटीग्रेड। तो अभी चेंज इन रेजिस्टेंस पर डिग्री सेंटीग्रेड में मैं क्या वैल्यू पुट करूंगा, चेंज इन रेजिस्टेंस पर डिग्री सेंटीग्रेड में मैं कौन सी वैल्यू पुट करूंगा, R2 माइनस R1। हाँ अपॉन T2 माइनस T1, कौन सी वैल्यू पुट करूंगा। R2 माइनस R1 अपॉन T2 माइनस T1। R2 माइनस R1 अपॉन T2 माइनस T1। यस। एंड रेजिस्टेंस एट 0 डिग्री सेंटीग्रेड वहां पे कौन सी वैल्यू पुट करूंगा। R0 की वैल्यू यस यस, वेरी R0 राइट आंसर फ्रॉम प्रथम। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा R2 माइनस R1 अपॉन T2 माइनस T1
अभी सपोज मुझे रेजिस्टेंस एट T1 डिग्री सेंटीग्रेड निकालना है। अभी ये हमने निकाला रेजिस्टेंस एट 0 डिग्री सेंटीग्रेड, मुझे निकालना है रेजिस्टेंस एट T1 डिग्री सेंटीग्रेड, तो उसको मैं नाम दूंगा α1। ओके, तो उसका इक्वेशन क्या रहेगा, चेंज इन रेजिस्टेंस पर डिग्री सेंटीग्रेड अपॉन रेजिस्टेंस एट T1 डिग्री सेंटीग्रेड। तो इसमें सिर्फ क्या चेंज होगा, चेंज इन रेजिस्टेंस पर डिग्री सेंटीग्रेड विल बी सेम R2 माइनस R1 अपॉन T2 माइनस T1, ओनली रेजिस्टेंस एट T1 डिग्री सेंटीग्रेड विल बी क्या होगा, R1 R0। हाँ, रेजिस्टेंस एट T1 डिग्री सेंटीग्रेड क्या होगा, R1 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 क्या होगा, R1। तो ये इक्वेशन बन जाएगा RTC एंड T1 डिग्री सेंटीग्रेड इज इक्वल टू R2 माइनस R1 अपॉन T2 माइनस T1 अपॉन R1। ओके, सपोज मुझे आरटीसी निकालना है एट एनी टेम्परेचर, सपोज वी हैव टू कैलकुलेट आरटीसी एट एनी टेम्परेचर, तो आरटीसी एट, मैं उसको टीएन बोलता हूँ, टीएन आरटीसी एट टीएन डिग्री सेंटीग्रेड, तो क्या इक्वेशन हो जाएगा, चेंज इन रेजिस्टेंस पर डिग्री सेंटीग्रेड अपॉन रेजिस्टेंस एट टीएन डिग्री सेंटीग्रेड, तो चेंज इन रेजिस्टेंस पर डिग्री सेंटीग्रेड विल बी R2 माइनस R1 अपॉन T2 माइनस T1 अपॉन क्या हो जाएगा, आरएन। आरएन, वेरी करेक्ट वेरी करेक्ट, तो वो हो जाएगा आरएन। तो इस टाइप से हम ये आरटीसी लिख सकते हैं फॉर द आरटीसी एट 0 डिग्री सेंटीग्रेड, आरटीसी एट T1 डिग्री सेंटीग्रेड, आरटीसी एट T2 डिग्री सेंटीग्रेड, आरटीसी एट एनी टेम्परेचर। ओके, तो ये इसका अभी यूनिट क्या होगा वो देखेंगे, आर टू माइनस आर वन ये रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस का यूनिट क्या है, ओम। ओम, तो ये हो जाएगा ओम। T2 माइनस T1 ये क्या है, टेम्परेचर, टेम्परेचर का यूनिट क्या है, डिग्री सेंटीग्रेड, डिग्री सेंटीग्रेड अपॉन पर डिग्री सेल्सियस, पर डिग्री सेंटीग्रेड करेक्ट, हमको मिलेगा पर डिग्री सेंटीग्रेड, दिस इज द यूनिट। ओके, तो अभी ये हो गया आरटीसी के बारे में, तो आरटीसी का मतलब आपको अच्छे तरीके से समझ में आया होगा, आरटीसी का मतलब है इफ यू आर चेंजिंग द टेम्परेचर ऑफ द कंडक्टर इट्स रेजिस्टेंस चेंजेस, तो उसका कोएफिशिएंट से हम उसका इक्वेशन लिख के वैल्यूज निकाल सकते हैं, 0 डिग्री सेंटीग्रेड को, T1 डिग्री सेंटीग्रेड को, TN डिग्री सेंटीग्रेड को, इन दिस वे यू कैन ओनली चेंज द वैल्यूज एंड यू विल गेट द आरटीसी एट एनी टेम्परेचर, बट बेसिक फॉर्मूला इज सेम। बेसिक फॉर्मूला क्या है, चेंज इन रेजिस्टेंस पर डिग्री सेंटीग्रेड अपॉन रेजिस्टेंस एट दैट पर्टिकुलर डिग्री ऑन विच यू वांट आरटीसी। ओके, तो ये हो गया आरटीसी। नाउ वी विल सी इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर ऑन आरटीसी। तो इसमें आके आपको कुछ लिखना है तो लिख लो, नहीं लिखना है तो मुझे बोलो, देन आई विल क्लीन दैट एंड आई विल एक्सप्लेन द इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर ऑन आरटीसी। लिखना है क्या, हो गया है सर, हो गया है, ओके वेरी गुड। मेरा कहना ऐसा है जब मैं एक्सप्लेन करता हूँ उस टाइम आपने जितना हो सके उतना लिखना चाहिए और एक्सप्लेनेशन पे भी ध्यान देना चाहिए। ओके, थैंक यू। Thank you.
and the effect of temperature on RTC. अभी इफेक्ट ऑन टेम्परेचर ऑन आरटीसी का मतलब होता है कि टेम्परेचर का आरटीसी पे क्या इफेक्ट होता है, वो अभी हमको यहाँ पे देखना है. सपोज इसके लिए वापस हम कंडक्टर कंसीडर करेंगे, क्योंकि हमें मालूम है कंडक्टर में से मैक्सिमम करंट फ्लो होता है. सपोज कंडक्टर हैज रेजिस्टेंस आर वन एट टेम्परेचर टी वन डिग्री सेंटीग्रेड एंड इट्स टेम्परेचर इज इंक्रीज टू टी टू डिग्री सेंटीग्रेड, दैट इज रेजिस्टेंस एट टी टू डिग्री सेंटीग्रेड विल बी आर टू. तो मतलब एक कंडक्टर में दिस इज द कंडक्टर, ओके ये कंडक्टर है, तो टेम्परेचर टी वन डिग्री सेंटीग्रेड है, तो रेजिस्टेंस आर वन है. टेम्परेचर हमने इंक्रीज किया टी टू डिग्री सेंटीग्रेड, तो रेजिस्टेंस आर टू. ओके कंडक्टर कंसिडर किया है T1 डिग्री सेंटीग्रेड को, उसका रेजिस्टेंस है R1, हमने टेम्परेचर T1 से T2 तक इंक्रीज किया तो उसका रेजिस्टेंस हो गया R2. ओके okay? तो जब रेजिस्टेंस चेंज हो रहा है R1 से R2 तक, देन वी कैन राइट द इक्वेशन, दैट इक्वेशन इज R2 इज इक्वल टू R1 इनटू 1 प्लस अल्फा 1. इक्वेशन वन हम लिख सकते हैं. इक्वेशन कैसे लिखा कोई बता सकता है क्या? मैंने इक्वेशन कैसे लिखा डायरेक्टली, एनीवन कैन टेल कि मैंने इक्वेशन कैसे क्या लिखा डायरेक्टली? अभी हमने आरटीसी पढ़ा ना, आरटीसी पढ़ा ना अभी, तो उसमें देखो अल्फा वन का इक्वेशन क्या आया था, आर टू माइनस आर वन अपॉन टी टू माइनस टी वन डिवाइडेड बाय आर वन, एम आई राइट? यस सर. तो टेम्परेचर हम चेंज कर रहे हैं टी वन से टी टू तक, इसीलिए मैंने लिखा आर टू इज आर वन अपॉन टी टू माइनस टी वन. तो जो इक्वेशन मैंने आपको बताया T1 डिग्री सेंटीग्रेड का, कौन सा था वो? R2 माइनस R1 अपॉन T2 माइनस T1 डिवाइडेड बाय R1. तो अल्फा वन इज इक्वल टू ये इक्वेशन होता है, और इसको तुम अगर सिंप्लीफाई करते हो देन यू विल गेट R2 इज इक्वल टू R1 इनटू 1 प्लस अल्फा 1 T2 माइनस T1. आपको बताऊं कि कैसे आया है उस पे से? बताओ क्या क्या समझ में आ गया? तुम्हाला सांगू का कसा आला इक्वेशन का लक्षात आलं? हॅलो मोरे प्रतीक्षा. यस सर. इक्वेशन सांगू का म्हटलं, कसं आलंय का लक्षात आलं तुम्हाला? नाही सर आलंय लक्षात. ओके आपण आरटीसी आता काढला ना, अल्फा वन साठी होता आर टू मायनस आर वन अपॉन टी टू मायनस टी वन डिवायडेड बाय आर वन, तर त्यालाच मी सिम्प्लिफाय केलं म्हणजे मॅथमॅटिकली सॉल्व्ह करून घेतलं, तर मला भेटतो आर टू इज टू आर वन इंटू वन प्लस अल्फा वन टी टू मायनस टी वन, त्याला इक्वेशन मी वन म्हटलं. वेन वी आर इन्क्रीसिंग द टेम्परेचर फ्रॉम टी वन टू टी टू, मग याच्यात हा आर वन जो आहे तो काय आहे? इनिशियल रेजिस्टन्स. आर टू काय आहे? फायनल रेजिस्टन्स. आणि टी वन आहे इनिशियल टेम्परेचर आणि टी टू आहे फायनल टेम्परेचर. आर यू गेटिंग? यस सर. ओके अभी ये सेम कंडक्टर हम टी टू डिग्री सेंटीग्रेड से टी वन डिग्री सेंटीग्रेड को कूलिंग करेंगे. पहले हमने क्या किया, टेम्परेचर इंक्रीज किया फ्रॉम टी वन डिग्री सेंटीग्रेड टू टी टू डिग्री सेंटीग्रेड. सेकेंड टाइप हम क्या करेंगे, हमको इफेक्ट देखना है ना टेम्परेचर का, तो हीटिंग एंड कूलिंग बोथ इफेक्ट वी हैव टू सी. तो हमने पहले टेम्परेचर इंक्रीज किया T1 से T2 तक, रेजिस्टेंस चेंज हो गया R1 से R2 तक, उस टाइम हमने इक्वेशन लिखा R2 इज इक्वल टू R1 इनटू 1 प्लस अल्फा 1 T2 माइनस T1, उसको नाम दिया इक्वेशन 1. अभी हम उल्टी प्रोसीजर कर रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं उसको कूल कर रहे हैं T2 से T1 तक, वी आर कूलिंग दैट फ्रॉम T2 टू T1, देन वी विल गेट द इक्वेशन
That equation is R1 is equal to R2 into 1 plus alpha 2 T1 minus T2 equation three. तो यहाँ पे इनिशियल टेम्परेचर कौन सा है? इनिशियल टेम्परेचर कौन सा है यहाँ पे सेकंड इक्वेशन के लिए? हाँ T1। नहीं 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 सेकंड इक्वेशन में हम अपोजिट जा रहे हैं ना, उल्टा जा रहे हैं ना, T2 से T1 को आ रहे हैं। T2 इज द इनिशियल टेम्परेचर, T1 इज द फाइनल टेम्परेचर, कूल कर रहे हैं T2 से T1 तक आ रहे हैं। तो रेजिस्टेंस इनिशियल कौन सा रहेगा? T2 R2 और रेजिस्टेंस फाइनल कौन सा रहेगा? R1। ओके तो समझ में आ गया आपको। तो अभी हम इसको सॉल्व करेंगे, हमको दो इक्वेशन मिल गए हैं। नाउ सब्स्टिट्यूट इक्वेशन टू इन इक्वेशन वन, सब्स्टिट्यूट करेंगे हम इक्वेशन टू को इक्वेशन वन में। तो इक्वेशन टू क्या है? R1 इज इक्वल टू दिस टर्म, यहाँ पे R1 दिख रहा है आपको, यहाँ पे हम वैल्यू पुट करेंगे R1 में, बराबर है। तो ये इक्वेशन हो जाएगा R2 इज इक्वल टू R2 इनटू 1 प्लस अल्फा 2 T1 माइनस T2 इनटू 1 प्लस अल्फा 1 T2 माइनस T1। राइट, मैंने अभी इसमें वैल्यूज पुट कर दी है। वैल्यूज पुट करने के बाद मुझे इक्वेशन मिलता है R2 इज इक्वल टू R1 की वैल्यू की R2 इंटू 1 प्लस अल्फा 2 T1 माइनस T2। ये वैल्यू मैंने पुट कर दी है। ये वैल्यू पुट करने के बाद हमें मिलता है R2 इज इक्वल टू R2 1 प्लस अल्फा 2 T1 माइनस T2 इंटू 1 प्लस अल्फा 1 T2 माइनस T1। ओके अभी इसको हम मैथमेटिकली सॉल्व करेंगे। उस साइड में क्या है? मल्टीप्लाई। मैं अगर लेफ्ट हैंड साइड पे ले जाऊंगा तो क्या होगा? वो डिवाइड डिवाइड हो जाएगा। तो ये हो जाएगा 1 अपॉन 1 प्लस अल्फा 1 T2 माइनस T1 इज इक्वल टू 1 प्लस अल्फा 2 T1 माइनस T2। ओके ये 1 इधर प्लस है इस साइड में लिखा है कितना हो जाएगा माइनस ये 1 माइनस हो जाएगा तो इक्वेशन हो जाएगा माइनस 1 इज इक्वल टू अल्फा 2 T1 माइनस T2। ओके अभी इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करके क्रॉस मल्टीप्लिकेशन तो ये क्या आएगा आएगा 1 माइनस 1 माइनस अल्फा 1 T2 माइनस T1 अपॉन 1 प्लस अल्फा 1 T2 माइनस T1। बराबर है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन किया 1 को मल्टीप्लाई किया और इस टर्म को माइनस 1 से मल्टीप्लाई किया तो -1 माइनस अल्फा 1 T2 माइनस T1 अपॉन 1 प्लस अल्फा 1 T2 माइनस T1 इज इक्वल टू अल्फा 2 T1 माइनस T2। इज इट करेक्ट? दिख रहा है बोर्ड पे का? यस सर। यस सर बराबर लिखा मैंने? यस सर। ओके अभी 1 माइनस 1 1 माइनस 1 क्या हो जाएगा? जीरो। ये 1 और माइनस 1 ये निकल जाएगा, जीरो हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा ना 1 माइनस 1। यस सर। 1 माइनस 1 क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। जीरो जीरो तो ये जीरो हो गया। अभी यहां पे माइनस अल्फा 1 T2 माइनस T1 माइनस साइन अगर अंदर लिया मैंने, माइनस साइन अगर अंदर लिया तो क्या हो जाएगा?
टी वन माइनस टी टू, टी वन माइनस टी टू ओके माइनस साइन अंदर ले लिया, ये हो गया टी वन माइनस टी टू ठीक है। अभी ये टी वन माइनस टी टू और ये टी वन माइनस टी टू कैंसिल हो गया, कैंसिल हो गया बराबर। तो हमें मिलेगा अल्फा टू इज इक्वल टू अल्फा वन अपॉन वन प्लस अल्फा वन टी टू माइनस। तो ये इक्वेशन हमको मिलने वाला है। दिस एक्सप्रेशन शोज द इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर ऑन आरटीसी वेयर अल्फा वन इज द आरटीसी एट टी वन डिग्री सेंटीग्रेड, अल्फा टू इज द आरटीसी एट टी टू डिग्री सेंटीग्रेड एंड टी टू माइनस टी वन इज द चेंज इन टेम्परेचर। तो इस एक्सप्रेशन में हमें इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर ऑन आरटीसी मिलता है। तो ये इक्वेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अल्फा टू इज गुड अल्फा वन अपॉन वन प्लस अल्फा वन टी टू माइनस टी वन, अल्फा वन इज द RTC at temperature T1 degree centigrade, alpha 2 is the RTC at temperature T2 degree centigrade and T2 minus T1 is the temperature difference. अभी ये हमने निकाला particular temperature को, मतलब T1, T2, at any temperature हम निकाल सकते हैं, at any temperature with respect to 0 degree centigrade, तो हमें सिर्फ small change करना पड़ेगा, then we can calculate easily that, तो at any temperature के लिए हम क्या करेंगे? अल्फा टू को अल्फा टी करेंगे, हम क्या करेंगे अल्फा टू को अल्फा टी का मतलब है एनी टेम्परेचर। तो ये इक्वेशन हो जाएगा अल्फा टी इज इक्वल टू विद रिस्पेक्ट टू जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, तो अल्फा वन क्या हो जाएगा अल्फा जीरो अपॉन वन प्लस अल्फा जीरो इंटू अल्फा टी। अल्फा टी क्यों लिया मैंने इंटू टी, इसको अगर तुम सिंप्लीफाई करते हो, मैंने क्या इक्वेशन को मॉडिफाई कैसे किया विद रिस्पेक्ट टू जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, वी कैन कैलकुलेट इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर ऑफ आरटीसी एट एनी टेम्परेचर। तो एनी टेम्परेचर को मैंने टी लिखा, अल्फा टी इज इक्वल टू अल्फा जीरो मतलब इनिशियल टेम्परेचर अपॉन वन प्लस अल्फा जीरो और टी का मतलब है एनी टेम्परेचर। तो इसको अगर तुमने क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके सिंप्लीफाई किया तो तुमको मिलेगा अल्फा जीरो कुछ डाउट होगा तो पूछ लो। Any doubt? No, sir. किसी को डाउट है क्या? हेलो नो सर एनी डाउट कोणाला डाउट आहे का? नो सर तुम क्या बता रहे हो यस सर या नो सर? नो सर ओके ओके समझ में आए तो ये लिख लो और नेक्स्ट लेक्चर में हम लेंगे इंसुलेशन रेजिस्टेंस एंड कंपोजिट कंडक्टर का आरटीसी लिहून घ्या मग। ये झालंय का? यस सर करू लेक्चर एंड। यस यस आणि तुम्ही बाकी तुमच्या मित्रांना पण सांगा शेवटचे मिनिट चालू आहे सर्वांनी लेक्चरला अटेंड राहत जा ध्यानला निरोप। यस सर ओके।